बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जो दुनिया से जा चुके हैं अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, आमीन। तो करती हूँ अपना आज का व्लॉग स्टार्ट। तो लंच में मैं बनाने लगी हूँ कड़ी पकोड़े। कड़ी पकोड़े बनाने के लिए मैंने दही लिया है, बेसन लिया है और मैं करूँगी दही को ग्राइंड बेसन के साथ। बेसन भी अंदर शामिल कर लूँगी और दही के मुताबिक जितना मुझे पानी चाहिए होगा उतना मैं पानी इसमें मिला लूँगी। और इस तरह दही और बेसन जो सा है इसकी लस्सी तैयार हो गई है और इसमें मैं थोड़ा सा पानी मिलाऊंगी। इसके अलावा मैं टमाटर, मिर्ची, अदरक जो है उसको भी ग्राइंड कर लूँगी, उसका भी पेस्ट बना लूँगी। अब मैंने एक बर्तन लिया, उसमें मैंने प्याज और लहसुन शामिल किया, ऑयल शामिल किया। इसको मैं थोड़ा यानी कि सॉफ्ट कर लूँगी। फिर इसमें मैंने जो टमाटर, मिर्ची और अदरक का पेस्ट तैयार किया वो शामिल कर दूँगी। प्याज और लहसुन जो सा है वो हमारा सॉफ्ट हो चुका था। अब मैंने इसमें लहसुन, अदरक और मिर्चें जो सी हरी थी उनका पेस्ट शामिल कर दिया। और अब इसमें मैं जितने भी मसाले, नमक, मिर्च, हल्दी, ज़ीरा, कलौंजी और साबुत धनिया, ये चीज़ें शामिल कर दूँगी। मसाला हमारा अच्छी तरह भुन चुका था और ऑयल ऊपर आ गया, तो मैं इसमें जो बेसन वाली लस्सी तैयार की थी वो शामिल कर दी। अब मैं बनाऊंगी बेसन के पकोड़े। बेसन के पकोड़े बनाने के लिए मैंने प्याज लिया है और आलू लिए हैं, इसके अलावा सब्ज़ मिर्च और टमाटर लिए। इन चीज़ों को मैंने बारीक कट कर लिया है और इसमें मैं डालूँगी ज़ीरा, साबुत धनिया, नमक, मिर्च, हल्दी, कलौंजी वगैरह, ये सारी चीज़ें मैं शामिल करके इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। हरी मिर्चें जो सी वो मैंने पीस ली हैं। और पकोड़े के लिए भी अमेज़ा तैयार हो चुका है और एक तरफ हमारी कड़ी तैयार हो रही है, दूसरी तरफ मैं पकोड़े फ्राई करूँगी। पकोड़े जो से मैं थोड़े ज़ायद बना रही हूँ और संडे को वैसे भी चटपटी चीज़ अच्छी लगती है, तो पकोड़े मैं ज़ायद इसलिए बना रही हूँ कि चाय के साथ अब हम लोग पकोड़े खाएंगे। और कढ़ी अभी तैयार हो रही है। जी व्यूवर्स, तो हमारे पकोड़े भी तैयार हो रहे हैं और कड़ी भी तैयार हो रही है। जब पकोड़े हो जाएंगे तैयार, कुछ मैं निकाल लूँगी और कुछ जो से वो मैं कड़ी में शामिल कर दूँगी। पकोड़े हमारे तैयार हो चुके हैं। अब मैं करी में पकोड़े शामिल कर दूंगी। ये था मेरा छोटा सा व्लॉग। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जो मेरे चैनल को देखते हैं, सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन के बटन को कर दें प्रेस, ताकि आने वाली न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप मिलेंगे अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।